हेलो फ्रेंड्स, आज रात के डिनर में बनाया है मैंने मिक्स आटे का बना हुआ पराठा और बनाया है मैंने अमृतसरी पनीर भुर्जी मेरे तरीके से। एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इसके लिए पहले मैंने लिया है आटा, 1 कटोरी जो गेहूं का आटा होता है वो आटा लिया है हमने, और लिया है हमने उसी कटोरी से आधा कटोरी बेसन लिया है, या 2 बड़े चम्मच बेसन ले सकते हैं। और उसी कटोरी से हमने लिया है जौ का आटा। ये इजीली बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाता है, तो 2 चम्मच बड़े चम्मच से या आधा कटोरी उसी कटोरी से ले सकते हैं, या तीनों एक बराबर मात्रा में भी ले सकते हैं। और उसके बाद हम डालेंगे अजवाइन, कलौंजी सीड्स या मंगरेला, और स्वाद के अनुसार नमक, और इन सबको डाल करके और हम इसमें अच्छे से पूरा मिक्स कर देंगे। और फिर पानी डाल करके इसका हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे